महादेव। सोच रहे होंगे भाई लोग यहाँ पे कि ये पचमणी वचमणी का व्यू होगा, लेकिन नहीं, ये है हमारे रमरमा का व्यू। ये सबसे ऊपर वाला पॉइंट, और हम उसके भी ऊपर गाइस। और हम ये हर वाला हर हर महादेव। वो वाला पेड़ देख रही, तो वो वाला पेड़ बहुत सही।